दुनिया की 3 सबसे फास्टेस्ट बाइक जिनकी रफ्तार इतनी तेज है कि आप सोच भी नहीं सकते। वो लास्ट वाली तो अगर किसी रोड पर अपने टॉप स्पीड पर चले ना तो आप इसे अच्छे से देख भी नहीं पाओगे। वेल, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी एक बाइक लवर हो तो वीडियो को लाइक करना, और कार लवर हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और कॉमेंट में जरूर बताना कि आपकी ड्रीम बाइक या कार कौन सी। तो नंबर 3 पर आती है निंजा S2 जिसकी टॉप स्पीड है 322 किलोमीटर पर आवर। नंबर 2 पर आती है हम सबकी ड्रीम बाइक निंजा S2R जिसकी टॉप स्पीड है 400 किलोमीटर पर आवर। अब लास्ट नंबर 1 पर आती है डॉज टोमाहॉक जिसकी टॉप स्पीड है 680 किलोमीटर पर आवर।